गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, लेट्स कंटिन्यू अवर ज्योग्राफी सब्जेक्ट विद द सेकंड चैप्टर लोकेशन एंड एक्सटेंट। इन दिस सेशन वी आर गोइंग टू स्टडी द सेकंड चैप्टर लोकेशन एंड एक्सटेंट। बिफोर स्टार्टिंग द चैप्टर लेट्स टेक अ लुक टुवर्ड्स द आवर टेक्स्ट बुक। ओके, इफ यू कंपेयर योर ज्योग्राफी टेक्स्ट बुक विद अदर प्रीवियस ईयर टेक्स्ट बुक ऑफ योर ज्योग्राफी, यू विल फाइंड that this book of your 10th standard geography textbook is a comparative study of the two country. Okay, here till now you have studied about the geographical concept and the processes. Okay, in this year you are going to be applied your geographical knowledge what you have achieved throughout this until this. Okay, now for geographical study the particular area, region, nations. Okay, we used to show the location, right? Now it's a location and extent area of great importance. Location, extent, climate factor, ये सब हम लोगों ने अभी तक हमारे geography में पढ़ा हुआ। Now here in this year we are going to study the comparative study of our text India with another country. In the preface of your textbook, it is given by the other country are taken into the consideration for studying the your geography. Okay, so we'll see that what is taken. Considering the country, it was obvious to country, it obvious to consider the India with other country. While considering the other country, some factors have decided by the our bookmaker. The first factor they have taken into consideration while making the book. The first, the country should not be very developed or underdeveloped. That means you are comparatively in same condition. That is a developing condition. We all know India is a developing country. That's why we need to compare the in another country with India, which is in developing stage. Okay, should be located in a different hemisphere so that we can compare the both hemispheres, both different countries and their geographical features. Okay, should be from the not from the same continent. Okay, that means same continent ke wo dono bhi nahi hone chahiye, should be quite similar but show the different. Okay, ab biodiversity agar some study karenge to dono bhi similarity bhi humko dikhni chahiye aur differences bhi humko dikhni chahiye. Okay, uske alawa hum cultural aur natural diversity dekhna chahte hain, compare karna chahte hain India ke dusre countries ke sath. Isiliye is sabhi criteria ko dhyan mein rakhte hue India ko comparison karne ke liye जो कंट्री चूज किए हैं वो है ब्राजील. ओके, और दोनों भी कंट्रीज की हम कंपैरेटिव स्टडीज यहाँ पर करने वाले हैं. ओके, नाउ बिफोर गोइंग टू द चैप्टर लेट्स टेक हियर द ट्राइकलर फ्लैग इज गिवन एंड अदर फ्लैग इज गिवन. यू हैव टू आइडेंटिफाई, ऑब्वियसली यू कैन इजीली आइडेंटिफाई द ट्राइकलर फ्लैग बिलोंगिंग टू विच नेशन, इंडिया. फ्रॉम द नेक्स्ट फ्लैग इज here drawn on your textbook page number 9. Some clues are given you about the to identify the nation country famous for samba, known as a coffee pot, and football is very popular sport here. So from that three clue you can identify another country as the Brazil. Okay, here India. So what you have to do, you have to compare in these studies throughout होल टेक्स्ट बुक. हम लोग यही पढ़ने वाले, इंडिया और ब्राजील की कंपेरेटिव स्टडी पढ़ने वाले और हर तरीके से उस कंपेरिजन करने वाले, उनके फिजियोग्राफी को लेकर, उनके टेम्परेचर को लेकर, रेनफॉल को लेकर, उसके बाद इकोनॉमिक कंडीशन को लेकर, इंडस्ट्रियल बेस को लेकर, लिटरेसी रेट को, पॉपुलेशन रेट को, इन सभी रेट को हम लेकर, व्हाट वी आर फैक्टर्स को लेकर, सॉरी वी आर गोइंग टू बी कंपेयर दिस टू कंट्रीज, इंडिया एंड ब्राजील. सो लेट्स स्टार्ट विथ फर्स्ट their location and their extent. Okay, now before starting the chapter I want to give you information about the Brazil. Area wise, Brazil is the largest country as compared to the India. Okay, Brazil is having the best team of football and who has won the FIFA World Cup for 5 times. 5 baar Brazil FIFA World Cup jeet chuka hai, isliye bahut important nation hai football. पॉपुलर नहीं आपको इंडिया का, हम बात करेंगे इंडिया में क्या पॉपुलर है, क्रिकेट पॉपुलर है. ओके, नाउ मोस्ट इम्पोर्टेंट प्लेयर है
फुटबॉल के पेले है, रोनाल्डो है, रोनाल्डियो है, जो कि बहुत ही फेमस प्लेयर है, जो ब्राजील के रह चुके हैं. ओके, नाउ लेट्स स्टार्ट विद अवर चैप्टर लोकेशन एंड एक्सटेंट. ओके, फर्स्ट विल स्टार्ट विद द लोकेशन वेयर द इंडिया इज लोकेटेड. इंडिया इज लोकेटेड इन द नॉर्दर्न ईस्टर्न हेमिस्फीयर. अगर आप पूरे वर्ल्ड मैप को देखोगे तो वर्ल्ड मैप आपको क्या देखने को मिलेगा, वेयर द इंडिया इज लोकेटेड. इंडिया इज लोकेटेड इन द नॉर्दर्न ईस्टर्न हेमिस्फीयर. यू कैन ऑब्जर्व द लोकेशन ऑफ द मैप इंडिया इन योर वर्ल्ड आउटलाइन मैप गिवन ऑन योर पेज नंबर 12. ओके, नेक्स्ट इट इज लोकेटेड इन द सदर्न पार्ट ऑफ एशियन कॉन्टिनेंट. उसके अलावा कौन से कॉन्टिनेंट में है इंडिया? एशियन कॉन्टिनेंट में है. ठीक है, और कौन से? सदर्न पार्ट में है. एशियन कॉन्टिनेंट के सदर्न पार्ट में इंडिया का लोकेशन है. नॉर्दर्न ईस्टर्न हेमिस्फीयर एंड एशियन कॉन्टिनेंट. ओके, नाउ लेट्स सी द लैटिट्यूडनल डिस्टेंस ऑफ द इंडिया. ओके, नाउ लैटिट्यूडनल एक्सटेंट. इंडिया एक्सटेंड लैटिट्यूडली 8 degrees 4 inches नॉर्थ टू 37 degrees 6 inches नॉर्थ. ओके, लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ इंडिया इज हैविंग 68 degrees 7 inches ईस्ट टू द 97 degrees 25 inches. ओके, दिस इज द लैटिट्यूडनल एक्सटेंट एंड लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ इंडिया. सर्कल्स विच लॉन्जिट्यूडनल सर्कल पास थ्रू द इंडिया इज ट्रॉपिक ऑफ कैंसर. इट पासेस थ्रू द इंडिया. ओके, अगर हम इक्वेटर की बात करेंगे तो एट द टिप ऑफ द इंडिया इक्वेटर आप पास है. अगर हम इंडिया का अगर सदर्न पार्ट देखेंगे उसके कुछ ही थोड़े देर के बाद हमको देखने को मिलता है कि इक्वेटर पास होता है. इक्वेटर इंडिया से पास नहीं होता है. ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पासिंग थ्रू द इंडिया. ओके, नाउ लेट्स स्टडी अबाउट द ब्राजील. ब्राजील ब्राजील इंडिया का कैपिटल है न्यू दिल्ली और दिल्ली कैसे सिंपली. ब्राजील ब्राजील हैविंग द कैपिटल ब्रसीलिया. ओके, नाउ लोकेशन ऑफ द ब्राजील. ब्राजील लाइज इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर टू द सदर्न हेमिस्फीयर. कुछ पार्ट में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर क्योंकि मोस्ट ऑफ द पार्ट जो है ब्राजील का सदर्न हेमिस्फीयर है और वेस्टवर्ड है, इसलिए वो वेस्टर्न हेमिस्फीयर में भी आता है. ठीक है, लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट ज्यादा है ब्राजील का एज कम्पेयर टू द इंडिया. ओके, कॉन्टिनेंट कौन सी कॉन्टिनेंट में लाइक करता है? साउथ अमेरिका के कॉन्टिनेंट में लाइक करता है आपका ब्राजील. ओके, लैटिट्यूडनल एक्सटेंट. लैटिट्यूडनल एक्सटेंट 5 degrees 15 inches नॉर्थ 33 degrees 45 inches साउथ. ठीक है, नॉर्दर्न टू सदर्न पार्ट, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे नॉर्थ टू साउथ किया है. अगर आप इंडिया की देखो तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जैसे नॉर्थ नॉर्थ है. ओके, नॉर्थ टू सदर्न हेमिस्फीयर दैट्स व्हाई 5 degrees 15 inches नॉर्थ टू 33 degrees 45 inches साउथ. नाउ लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट ऑफ ब्राजील 35 degrees 45 inches वेस्ट टू 73 degrees 48 inches वेस्ट. इंडिया इज लॉन्जिट्यूडन लोकेटिंग इन ईस्टर्न हेमिस्फीयर वेयर एज ब्राजील इज लोकेटिंग इन वेस्टर्न हेमिस्फीयर. दैट्स व्हाई वी हैव टेकन WW वेरा फॉर वेस्टर्न हेमिस्फीयर. सर्कल्स विच सर्कल पासिंग थ्रू द इंडिया? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर. वेयर इन ब्राजील इक्वेटर एंड ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन आर पास. ओके, इक्वेटर नॉर्थ साइड पे अगर आप देखोगे तो हमें इक्वेटर पास हो रहा है, लेकिन जैसे आप नीचे आते हो टूवर्ड द साउथ साइड ऑफ द ब्राजील यू ऑब्जर्व द ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पासिंग थ्रू द ब्राजील. इज इट बिकॉज लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट वजह से ये देखने को मिलता है. हियर द लोकेशन एक्सटेंट ऑफ ब्राजील इज गिवन. नाउ वी टॉक अबाउट द नेबरिंग कंट्रीज ऑफ द इंडिया. यू ऑल नो द नेबरिंग कंट्रीज ऑफ इंडिया. कौन कौन से नेबरिंग कंट्रीज है इंडिया की? सबसे पहले अगर बात करें तो ईस्ट वर्ल्ड में है बांग्लादेश, म्यांमार. नॉर्थ में है अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान. एज यू कैन सी ऑन योर पेज नंबर 10 द नेम ऑफ द नेबरिंग कंट्रीज आर ऑल्सो गिवन इन योर मैप. ओके, फिजिकल मैप, सॉरी पॉलिटिकल मैप. वेस्ट अगेन पाकिस्तान, अफगानिस्तान, यू कैन ऑब्जर्व. साउथ श्रीलंका एंड इंडोनेशिया. दीज आर द नेबरिंग कंट्रीज ऑफ द इंडिया. नाउ नेबरिंग कंट्रीज ऑफ द ब्राजील, फर्स्ट फ्रेंच गुयाना, सुरीनाम, गुयाना, वेनेजुएला, कोलंबिया, पेरू, बोलिविया, पैराग्वे, अर्जेंटीना, उरुग्वे आर द सम ऑफ द नेम ऑफ द कंट्री हु आर द नेबरिंग कंट्रीज ऑफ द
Brazil. Okay. Now, water bodies. India is surrounded by three water bodies. India is surrounded by three water bodies: Bay of Bengal, Arabian Sea, and Indian Ocean. Okay. ये तीन बॉडी से सराउंडेड है इंडिया की वाटर वाटर बॉडीज. अगर हम बस करेंगे तो ब्राजील ब्राजील इज सराउंडेड बाय द नॉर्थ अटलांटिक ओशन. ठीक है, नॉर्थ एंड साउथ अटलांटिक ओशन वेस्ट वेस्ट साइड ऑफ द ब्राजील. ओके, नॉर्थ एंड साउथ अटलांटिक ओशन इज द कंपैरिजन of your Brazil and India in location, extent and the political system. Okay. Now historical background. अब दोनों भी countries के historical background को थोड़ा सा हम लोग क्या करते हैं comparison कर लेते हैं. अब historical background से हम comparison कर रहे हैं तो India का हमको पता है. India was under the rule of the British almost 1.5 century. 150 साल के लिए India इसके अंदर rule में था, British के rule में था. Okay. इसके अलावा when we get the freedom in 1947 we got the freedom and despite the facing the several war of like three wars for my situation various parts of the similar issue of the independence के बारे में हमारे पास बहुत सारे issues थे. okay, that's why we have to tackle a many challenges in India is again the major developing countries of the world. India is considered a global market because of the various economic reforms from time to time. India's economic development has paced up. But now, जो इंडिया की इकोनॉमी है उसकी जो स्पीड है उसमें बढ़ रही है. ओके, नाउ प्रपोर्शन टू द पॉपुलेशन ऑफ इंडिया, इंडिया हैज हैविंग द यूथ पॉपुलेशन. यूथ पॉपुलेशन जो है हमारे यहाँ बहुत ज्यादा है, इसलिए इंडिया को क्या कंसिडर किया जाता है, यंग कंट्री कंसिडर किया जाता है, क्योंकि हमारा वर्किंग लोग जो है ना ज्यादा है हमारे पास, इसलिए हम क्या कंसिडर करते हैं, यंग कंट्री कंसिडर करते हैं, बिकॉज वी आर हैविंग द मोर वर्किंग पर्सन एंड वर्किंग पॉपुलेशन. ओके ओके, दिस इज अबाउट हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ द इंडिया. नाउ लेट्स टेक अ लुक अबाउट द हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ ब्राजील. नाउ इंडिया इज अंडर द रूल ऑफ द ब्रिटिश. द ब्राजील वॉज द अंडर द रूल ऑफ पोर्तुगीज. ठीक है, ब्राजील किसके अंडर रूल में था, पोर्तुगीज के रूल में था. पोर्तुगीज हमारे पास कहां पर थे, गोवा में, राइट. फ्रेंच फ्रांस और पोर्तुगीज कहां पर थे, गोवा में. आप सभी ने हिस्ट्री में स्टडी किया होगा, एज यू हैव स्टडीड इन हिस्ट्री, इन गोवा वी हैव द पोर्तुगीज रूल. ओके, ब्राजील गेन द इंडिपेंडेंस इन 1822. अब इंडिया को फ्रीडम कब मिला है, 1947. वही ब्राजील को कब मिला है, 1822 को मिला है. फ्रॉम 1930 टू 1985 मोर देन हाफ सेंचुरी वॉज अंडर द पॉपुलिस्ट मिलिट्री गवर्नमेंट. ठीक है, 1922 से 83 मतलब नियर जो 50-50 ईयर हाफ सेंचुरी वो किसके अंडर था, आपके पॉपुलिस्ट मिलिट्री गवर्नमेंट के अंडर था. ओके, देन उसके बाद इट हैज ओवरकम द ग्लोबल फाइनेंशियल डिफिकल्टीज इन लेट 20th सेंचुरी. आफ्टर दैट इट ऑल्सो हैज द कॉन्ट्रीब्यूशन टू द इकोनॉमिक ग्रोथ ऑफ द वर्ल्ड एंड एन इम्पॉर्टेंट मार्केट फॉर द फ्यूचर. बोथ इंडिया ऑल्सो हैव द फ्यूचर मार्केट एंड ब्राजील ऑल्सो हैव द फ्यूचर मार्केट. ओके, नाउ व्हाट मोर इन्फॉर्मेशन वी कैन गैदर अबाउट द इंडिया एंड ब्राजील. वी सेलिब्रेट अवर इंडिपेंडेंस डे ऑन 15 अगस्त, वेयर एज ब्राजील सेलिब्रेट इट्स इंडिपेंडेंस ऑन September 7. इंडिया हैज फेडरल पार्लियामेंट्री रिपब्लिक टाइप ऑफ गवर्नमेंट, वेयर एज ब्राजील हैज अ फेडरल प्रेसिडेंशियल टाइप ऑफ गवर्नमेंट. हमारे पास पार्लियामेंट्री सिस्टम चलता है, पीएम के पास हमारे पास पावर होती है, प्राइम मिनिस्टर के पास. ब्राजील में प्रेसिडेंशियल फेडरल रिपब्लिक सिस्टम है, दैट मीन प्रेसिडेंशियल प्रेसिडेंट हैज द फुल फ्लेज ऑफ योर पावर. ओके, ये कंपेरिजन हम दोनों बीच में कर सकते हैं. उसके अलावा ब्राजील का जो नाम है, इंडिया का नाम किसका है, इंडस रिवर, सभी जानते हैं हिस्ट्री में, नेम ऑफ द इंडिया कम टू फ्रॉम द रिवर इंडस. वैसे ब्राजील का जो नाम है वो पाओ ब्राजील से आया है. ये वहां का लोकल वुड है, लोकल झाड़, ये टाइप ऑफ लोकल वुड है, जो इस वजह से ब्राजील को नाम मिला है पाओ ब्राजील. ओके, अगेन आउट ऑफ द कंट्री दैट वी हैव कलर्ड, विच कंट्री इज लार्जर इन साइज. ओके, ब्राजील, ब्राजील हैज द मोर लॉन्जिट्यूडिनल एक्सिस, दैट मींस इज लार्जर एज कंपेयर टू द इंडिया. द
देन लैटिट्यूडल एक्सेल किसका आता है, लैटिट्यूडल एक्सेल इंडिया का ज्यादा है और ब्राजील का कम है। इसके अलावा क्या आप करता है, हम कौन नहीं पढ़ सकते हैं, हाउ मेनी स्टेट डज द इंडिया है, 29 स्टेट वेयर एज ब्राजील है 26 स्टेट्स। अगेन हाउ द लोकेशन ऑफ इंडिया डिफर इन द पोजीशन ऑफ द रिस्पेक्टिव कॉन्टिनेंट, अगेन वो हम लोगों ने डिस्कस किया है, कॉन्टिनेंट लोकेशन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ईस्टर्न हेमिस्फीयर में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर में, कुछ पार्ट उसका वेस्टवर्ड है, और ये सभी चीजें हम लोगों ने यहाँ पे कंपेयर किए इंडिया और ब्राजील में। ओके, ये द सम लोकेशन एक्सटेंड्स आर गिवन, सो गो थ्रू द चैप्टर, रीड एट वंस एट योर होम एंड लर्न द नेम्स ऑफ द योर स्टेट्स ऑफ द ब्राजील सो दैट यू कैन नॉट गेट द कंफ्यूजन। ओके, नेक्स्ट सेशन वी आर गोइंग टू ऑब्जर्व, वी आर गोइंग टू स्टडी द फिजियोग्राफी एंड द ड्रेनेज सिस्टम ऑफ द ब्राजील एंड इंडिया कंपेरेटिवली। ओके, हियर वी फिनिश द चैप्टर लोकेशन एंड एक्सेल, होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड।